सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल फार्मेसी कंसेप्ट्स। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले एक कप सिरप के बारे में जिसका नाम है एस्कोरिल कप सिरप 120 ml। ये जो कप सिरप है वो अंडर शेड्यूल एच में आता है। मतलब अगर आपको ये कप सिरप को बेचना है या फिर खरीदना है तो आपको यहाँ पर डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन आपको यहाँ पर लगेगा और आप यहाँ पर रजिस्टर फार्मासिस्ट यहाँ पर होने चाहिए। और इसके बाद हम बात करेंगे इसके यूजेस के बारे में। ये जो एस्कोरिल कप सिरप है वो एज ए एक्सपेक्टोरेंट यहाँ पर यूज़ किया जाता है। एक्सपेक्टोरेंट का मतलब होता है जो क्या करता है, कफ को बाहर निकालता है, उसे हम क्या करते हैं, एक्सपेक्टोरेंट हम कहते हैं। तो ये एज ए एक्सपेक्टोरेंट यहाँ पर यूज़ किया जाता है। उसके बाद ये एज ए ब्रोंकोडायलेटर, यहाँ पर म्यूकोलाइटिक यहाँ पर यूज़ किया जाता है, जिसका मतलब है ये क्या करता है, आपके ब्रोंकियो में जो म्यूकस होता है उसको क्या करता है, ये ब्रेक डाउन करता है और उसकी जो विस्कोसिटी होती है, म्यूकस की विस्कोसिटी को ये क्या करता है, रिड्यूस करता है, जिसके कारण क्या होता है, आपका जो कफ है वो यहाँ पर बाहर निकलता है। तो ये इसका मेन यूज़ है। उसके बाद हम देखेंगे इसमें कौन से कंपोजिशन यहाँ पर डाले गए हैं। तो ईच 5 ml कंटेन यहाँ पर हम 5 ml के हिसाब से यहाँ पर कंपोजिशन हम देखेंगे। तो ईच 5 ml कंटेन फर्स्ट उसमें कंपोजिशन है वो है टारब्यूटालिन सल्फेट IP। ये जो टारब्यूटालिन सल्फेट है वो एज अ ब्रोंकोडायलेटर ड्रग यहाँ पर यूज़ किया जाता है, जिसकी क्वांटिटी है 1.25 mg। 1.25 mg यहाँ पर टारब्यूटालिन सल्फेट यहाँ पर यूज़ किया जाता है एज अ ब्रोंकोडायलेटर ड्रग, जो क्या करता है, हमारे ब्रोंकियल मसल्स होते हैं उसको वो क्या करता है, डायलेट करता है, जिससे क्या होता है, यहाँ पर आपको जो कफ होता है वो यहाँ पर बाहर निकालने में यहाँ पर मदद होती है। और उसके बाद हम देखेंगे दूसरा कंपोजिशन है यहाँ पर ब्रोमेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड IP, जो कि यहाँ पर 2 mg यहाँ पर यूज़ किया जाता है। वो एज अ उसका एप्लीकेशन है वो एज अ म्यूकोलाइटिक ड्रग यहाँ पर यूज़ किया जाता है, जो कि क्या करता है, म्यूकस का जो विस्कोसिटी है उसको वो क्या करता है, रिड्यूस करता है। उसके बाद उसमें गोफेंसिन IP 50 mg यहाँ पर डाला गया है एज अ कंपोजिशन, जो क्या करता है, कूलिंग सेंसेशन यहाँ पर देता है। उसके बाद इसमें मेंथोल यहाँ पर डाला गया है। उसके बाद एक्सिपिएंट्स हम देखेंगे जिसमें कलर आते हैं, सनसेट येलो कलर यहाँ पर डाला गया है। अगर आप इसका डोज के बारे में अगर बात करेंगे तो ये आपको एज अ डायरेक्ट बाय फिजिशियन, जो भी फिजिशियन इसका डोज बताएंगे वही डोज आपको यहाँ पर लेना है, क्योंकि ये जो ड्रग सिरप है, ये जो कफ सिरप है वो शेड्यूल एच में आते हैं। उसके बाद आपको ये सिरप लेने से पहले आपको यहाँ पर क्या करना है, इसको शेक करना है, बाद में ही इसको अभी आपको लेना है। और ये जो कप सिरप है वो अंबर कलर बोतल में आती है, क्योंकि ये अंबर कलर क्या करता है, सनलाइट से क्या करता है, ड्रग को प्रोटेक्ट करता है। उसके बाद हम देखेंगे साइड इफ़ेक्ट ऑफ एस्कोरिल कप सिरप। अगर आप इसका ज़्यादा यूज़ करते हो, अगर आपको इसका ओवरडोज हो जाता है तो आपको यहाँ पर नोशिया, वोमिटिंग, डायरिया, हेडेक, रैशेस, अपसेट ऑफ स्टमक, ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम आपको यहाँ पर हो सकते हैं। तो ये थी कुछ इंफॉर्मेशन अबाउट द एस्कोरिल कप सिरप। तो ये वीडियो आपको कैसे लगा ये हमें कमेंट में बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, ताकि ऐसे वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।